तो फ्रेंड्स ये है हमारे पास TI-Con का SS228 पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। इस स्पीकर में किसी भी प्रकार से साउंड नहीं आ रहा है, इसमें यही प्रॉब्लम है। देखिए पहले इसकी जो टेस्टिंग है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको ऑन कर लेता हूँ पहले। देखिए ये ऑन हो गया है और इसको हम पहले कनेक्ट कर लेते हैं अपने फ़ोन से। तो यहाँ देखिए इसका जो मॉडल नंबर है वो आ गया है। इसको यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ मैं पहले। देखिए यहाँ पर ये कनेक्ट भी हो गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर फ़ोन की स्क्रीन पर। और यहाँ पर मैं कोई भी एक साउंड प्ले करके आपको इसकी जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने साउंड को प्ले कर लिया है और जो साउंड है वो भी मैंने फ़ोन से बढ़ा दिया है, बट यहाँ पर किसी भी प्रकार का साउंड इस स्पीकर में नहीं आ रहा है। तो इस स्पीकर की ये जो प्रॉब्लम है इसे हम किस तरह से रिपेयर करेंगे और इसमें क्या फॉल्ट है, आज की इस वीडियो में आप यही सीखने वाले हैं। यदि वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पहले इसे ओपन कर लेना है हमें। यहाँ पर इसे ओपन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी ये जो ग्रिल है, इस ग्रिल को हमें ओपन करना होगा कुछ इस प्रकार से। ये देखिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसको ओपन कर दिया गया है। अब यहाँ पर इसमें अंदर जो स्क्रू लगे हुए हैं, इन स्क्रू को हमें ओपन करना होगा। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ पहले। तो ये देखिए फ्रेंड्स को मैंने पूरा ओपन कर लिया है और इसका जो PCB बोर्ड है पहले इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो स्पीकर है इसको हम टेस्ट कर लेते हैं। इस स्पीकर पर हमें हल्की सी रीडिंग दिखाई दे रही है। देखिए मैं इसकी जो जैक है ये निकाल के आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो स्पीकर है इसको हमने निकाल दिया है। स्पीकर पर किसी भी प्रकार की रीडिंग हमको नहीं दिखाई दे रही है, ये आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमें करना क्या है, यहाँ पर इसका जो स्पीकर है स्पीकर हमें रिप्लेस करके देख लेना है। हो सकता है कि ये जो स्पीकर है इसमें कहीं से इंटरनल प्रॉब्लम आ गई हो, या फिर हम इस स्पीकर का ये जो कैप आप देख रहे हैं कैप को भी निकाल के हम चेक कर सकते हैं। कई बार होता क्या है कि जो कॉइल है, कॉइल के पास से भी जो स्पीकर की प्रॉब्लम है वो आ जाती है। तो इसको मैं बाद में टेस्ट करूंगा, पहले हम दूसरा स्पीकर लगा के देख लेते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये जो दूसरा स्पीकर है ये मैंने ले लिया है। अब यहाँ पर देखिए इसकी जो टेस्टिंग है पहले वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए ये ठीक है एकदम। तो अब हमें क्या करना है, ये स्पीकर इसमें लगा के देख लेना है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे ये वाली जो जैक के तार है वो हमें ये चालू वाली स्पीकर में सोल्डरिंग करना है। तो फ्रेंड्स अब ये जो स्पीकर की जैक है ये हम इसमें लगा के देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जैक मैंने लगा दी है, ऑन करके देख लेते हैं इसको। Welcome to connecting with Tycoon. I'm ready to follow your music. Bluetooth mode. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो प्रॉब्लम है इसमें स्पीकर की ही है, तो हमें स्पीकर इसका रिप्लेस करना होगा। बट उससे पहले ये वाला जो स्पीकर है इसको भी देख लेते हैं ये रिपेयर हो पाएगा या नहीं। इस केक को पहले हमें ओपन करना होगा। तो इसको ओपन करने के लिए आप देखिए यहाँ पर थिनर या पेट्रोल का यूज़ करके इसका ये जो कैप है ये पहले आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए तो ये देखिए फ्रेंड्स ये कैप हमने निकाल दिया है। अब हमें सिंपली इसमें क्या चेक करना है, यहाँ पर इसकी जो कॉइल है ये चेक करनी है हमें, कॉइल ठीक है या नहीं। तो देखिए ये देखिए यहाँ पर रीडिंग नहीं दिखा रहा है। और तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसको हम पहले क्लीन कर लेते हैं अच्छे से, क्योंकि मुझे यहीं से डाउट लग रहा है इसके जो कनेक्शन है। यहाँ पर देखिए इसको पहले क्लीन करेंगे हम यहाँ से। इसकी जितनी भी ग्लू है ये सारी हम रिमूव करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर इसमें जो फॉल्ट है वो मुझे मिल गया है। इस कॉइल का जो तार है वो यहाँ से टूटा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ अभी। अब देखिए यहाँ पर इसकी जो रीडिंग है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसमें हल्का सा जो पतला तार है, यदि मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो ये जो तार है ये यहाँ से ब्रेक हो गया है, जिस कारण से स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं इसको भी आपको रिपेयर करके दिखा देता हूँ। देखिए अब इस स्पीकर को रिपेयर करने के लिए यहाँ पर हमें पहले ये जो तार है, तार को ये जो वायर आया हुआ है ये वाला, इस वायर पर हमें पहले फिक्स करना है।
ये देखिए कुछ इस तरह से। इसको फिक्स करने के बाद यहाँ पर सोल्डरिंग भी करना है। देखिए यहाँ पर सोल्डरिंग भी कर दिया है। अब इस तार को हमें सिंपली यहाँ से कट करना है पहले कुछ इस तरह से। ये देखिए इसको कट कर दिया है। अब इस कट किए हुए तार पर पहले सोल्डरिंग लगाना है। और इसके बाद अब ये जो तार आप देख रहे हैं काफ़ी छोटा तार है तो शायद आपको ना दिखाई दे। इस तार को मैं यहाँ से इस पर फिक्स कर देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर जो तार है वो लगा दिया है। अब इस पर जो सोल्डरिंग है पहले वो मैं कर देता हूँ, देखिएगा। यहाँ पर सोल्डरिंग भी लगा दिया है मैंने काफ़ी अच्छे से, देखिए। और ग्लू लगाने से पहले एक बार जो टेस्टिंग है वो कर लेते हैं हम। अब देखिए जो रीडिंग है वो आने लगी है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं इसको पहले बॉन्ड ग्रिप से पहले इसको फिक्स कर देता हूँ। हमें अच्छे से बॉन्ड ग्रिप इसमें लगाना है फ्रेंड्स, बाद में जो स्पीकर जब चालू होगा तो ये प्रॉब्लम ना करे। और अब इसका ये जो कैप है को भी हम फिक्स कर ही देते हैं क्योंकि यहाँ तक जो काम था ये हो गया हमारा कंप्लीट। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर फिक्स कर दिया है। थोड़ी ग्लू हम यहाँ पर भी डाल देते हैं साइड में क्योंकि इसका जो पर्दा है वो थोड़ा डैमेज हो गया है निकालते वक्त। यहाँ पर मैं ग्लू से फिक्स कर देता हूँ इसको। तो फ्रेंड्स इसको थोड़ा सूख जाने देते हैं, इसके बाद इसकी प्रॉपर टेस्टिंग हम करेंगे। बने रहिएगा आप वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये जो स्पीकर है ये कंप्लीट हो गया है और ये सूख भी गया है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये वाला स्पीकर ही हमें यहाँ पर रिप्लेस करना है क्योंकि फ्रेंड्स ये वाला जो स्पीकर है ये साइज में थोड़ा छोटा है तो जो फिटिंग है वो इस स्पीकर में ठीक से नहीं आ पाएगी। इस कारण से हम ये वाला स्पीकर ही यूज करेंगे। ये वाला स्पीकर जो है इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली क्योंकि हमने इसको अच्छे से बना दिया है। जो वायर है वो मैं डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ ये वाले स्पीकर में से, इसको हटा देते हैं। अब ये वाला जो स्पीकर है इसमें वायर सोल्डरिंग करके देख लेते हैं। देखिए वायर को कनेक्ट कर दिया है तो ऑन करके देख लेते हैं यहाँ पर पहले इसको। Welcome to connecting with Titan. I'm ready to follow your music. Bluetooth mode. तो अब आप यहाँ देख सकते हैं जो इसका पहले वाला स्पीकर था वही हमने रिपेयर कर दिया है और ये काफ़ी अच्छे से वर्क भी करने लगा है। कि प्रॉपर फिटिंग कर देते हैं फिर इसके बाद इसकी टेस्टिंग करेंगे। बने रहिएगा आप वीडियो में। अब इसके जो स्क्रू हैं ये हम फिट कर देते हैं। देखिए यहाँ पर इसको ऑन कर लेता हूँ मैं। Welcome to connecting with Titan. Bluetooth mode. इसका जो साउंड है वो काफ़ी लाउड साउंड है। तो अब जो साउंड है वो तो फ्रेंड्स आने लगा है बट फिर भी हम कोई एक साउंड प्ले करके इसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर म्यूज़िक को प्ले कर लेते हैं। साउंड को बढ़ा देता हूँ मैं। और अब यहाँ से भी जो साउंड है वो कंट्रोल होगा। देखिए ये देखिए यहाँ से भी साउंड कंट्रोल हो रहा है। देखिए तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने ये जो TI-Con का पोर्टेबल स्पीकर था इसको हमने रिपेयर कर लिया है। मोस्टली जो फॉल्ट है वो स्पीकर से ही आते हैं, आईसी से जो फॉल्ट है वो काफ़ी कम आते हैं। का जो स्पीकर है वो हमने बना दिया है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।